औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स। तो क्या हाल चाल है, उम्मीद है ठीक ठाक होंगे, खैर खैरियत से होंगे। तो अल्लाह के बाबरकत नाम से आज की वीडियो का करते हैं आगाज़। आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ बाज़ार से भी अच्छे और मज़ेदार और बिल्कुल साफ़ सुथरे फ्रेंच फ्राइज़ बनाने की रेसिपी, जो खाने में बहुत ही मज़ेदार जो है वो घर पर ही आप लोग बिल्कुल रेस्टोरेंट की तरह घर पर साफ़ सुथरे तैयार कर सकते हैं। तो आज आपने को मैं ये बड़े ही आसान तरीके से इसको बनाने की टिप्स बताऊंगा। तो वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा बिना स्किप किए। आप भी इस तरह के फ्रेंच फ्राइज जो है वो बड़े इजीली घर पर बना सकते हैं और आपको अब बाज़ार से ये फ्रेंच फ्राइज लाने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। ये आप लोग देख सकते हैं माशाल्लाह बड़े ही ज़बरदस्त ये फ्रेंच फ्राइज क्रिस्पी जो है वो आप लोग घर पर तैयार कर सकते हैं और वो भी बड़ी आसानी के साथ। तो वीडियो को एंड तक देखिएगा। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पर हाफ के जी के करीब आलुओं को इस तरीके से इस शेप में कट कर लिया है। ये देख सकते हैं आप, हम लोगों ने इसको फ्रेंच फ्राइज की शेप में कट कर लेना है। अब हम इसमें थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे और इनको जो है फिर 70% तक जो है हम लोग इनको बॉयल कर लेंगे। 60 से 70% बॉयल कर लेंगे। तो ये देखिए हमने इनको 60 से 70% बॉयल करने के बाद इसको रूम टेम्परेचर पर ठंडा कर लिया। अब हम इसमें 2 चम्मच के करीब जो है वो कॉर्नफ्लोर ऐड करेंगे और इसको अच्छे तरीके से हम लोग मिक्स करेंगे। तो ये देखें हमने इनको अच्छे तरीके से इस तरीके से मिक्स कर लिया है। अब हम दूसरी तरफ जो है एक पैन में कुकिंग ऑयल या घी, आप जो भी आप लोग चाहें वो ले सकते हैं। मैं यहाँ पर घी इस्तेमाल कर रहा हूँ। तो घी जो है वो हमारा अच्छे तरीके से गर्म होना चाहिए। अब हम इसमें फ्रेंच फ्राइज जो है वो ऐड करते जाएंगे। तो ये देखें माशाल्लाह अच्छे तरीके से आप हम लोग इनको फ्राई करेंगे। तो जब इन पर अच्छा सा गोल्डन सा कलर आ जाए तो आप लोग इसको निकाल लीजिएगा। तो यह आपके बड़े ही ज़बरदस्त और मज़ेदार और क्रिस्पी फ्रेंच फ्राइज जो है वो घर पर ही बनकर तैयार हो जाएंगे। तो ये देखें माशाल्लाह इन पर ये जो है गोल्डन कलर आना स्टार्ट हो गया है। तो ये आलमोस्ट जो है वो डन हो चुके हैं। अब हम इनको जो है निकाल लेंगे इस तरीके से। तो ये देखें माशाल्लाह इनका कलर टेक्सचर देखें, बिल्कुल बाज़ार जैसे जो है वो फ्रेंच फ्राइज आप लोग घर पर तैयार कर सकते हैं। और जो मेरा भाई और दोस्त इस तरह का कारोबार करना चाहता है वो भी इसको जो है वो लगा सकता है और माशाल्लाह अच्छा सा अपना रोज़गार भी कमा सकता है। तो अब हम लोग इसके ऊपर चाट मसाला छिड़केंगे और इसको एंजॉय करेंगे। और अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करें और फीडबैक भी ज़रूर दें। आपका फीडबैक हमारे लिए हौसला अफजाई की बात होती है। तो आज के लिए इतना ही। अल्लाह हाफिज़।